फेरारी एक ऐसी कंपनी जो दुनिया भर में लग्जरी कार्स के लिए मशहूर है। लेकिन क्या आप जानते हो, कभी फेरारी अपनी कार्स बेचना ही नहीं चाहती थी। एंजो फेरारी ने यह कंपनी सिर्फ इसलिए शुरू की थी ताकि वो रेस कार्स बना सकें, ना कि आम लोगों के लिए कार्स। वो सिर्फ एक रेसिंग लेजेंड बनना चाहते थे और पब्लिक सेल्स के पूरी तरह खिलाफ थे। लेकिन जब कंपनी एक बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस का शिकार बनी, तो मजबूरी में उन्हें अपनी कार्य मार्केट में लॉन्च करनी पड़ी। और बस वहीं से शुरू हुआ फेरारी का लग्जरी कार एम्पायर। जो कदम एंजो ने सिर्फ एक मुश्किल टाइम में उठाया था, उसी से उनकी कंपनी दुनिया के सबसे आइकॉनिक ब्रांड्स में शामिल हो गई। सोचिए, अगर वो फैसला नहीं लेते तो आज फेरारी सिर्फ रेस ट्रैक्स तक सीमित होती।